पानी, तो सोचे नहीं थे कि इतना ज़्यादा पानी होगा यहाँ पे। तो देख सकते हैं ये पानी का बहाव बहुत ही अलग है। तो अभी आगे से भी मैं दिखा रहा हूँ सिनेमैटिक शॉट बहुत सारा, तो बने रहिएगा वीडियो में। आगे तो हम लोग जा नहीं पाएंगे क्योंकि पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है और टाइम भी ओवर हो गया है, जाने को नहीं मिल रहा है, परमिशन नहीं है। तो जितना हो सकता है दिखाएंगे वीडियो में बने रहिएगा। गाइस ये थी छोटी सी वीडियो। तो आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दें। और इसको आना है यार, आ सकता है इस टाइम। बहुत ही मतलब देख ही सकते हैं नज़ारा कितना प्यारा है। और बहुत ज़्यादा यहाँ पे क्राउड है, जो कि 5 बजे के बाद ही यहाँ से निकालने का मतलब ऑर्डर है, निकालने लगते हैं पुलिस वाले। तो आप उसी हिसाब से आइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।